वेलकम बैक माय यूट्यूब चैनल एचएसटी वर्ल्ड। दोस्तों, मैं हूं सुमन शर्मा। आप सबका अपने यूट्यूब चैनल में हार्दिक स्वागत करती हूं, अभिनंदन करती हूं। दोस्तों, आज की जो मेरी वीडियो है वो है कफ नेल के ऊपर। जो ये वाली जो मेडिसिन होती है, ये किसी भी तरह की कोई भी खांसी जुकाम हो, आप किसी भी तरह का खांसी जुकाम हो, चाहे सूखी खांसी हो, बच्चों से लेके बूढ़ों तक सबको ही आप ये वाली मेडिसिन जो है रेकमेंड कर सकते हो। ये बिल्कुल आयुर्वेदिक दवाई है। इसका कोई भी साइड इफेक्ट जो है हमारी बॉडी के ऊपर या बच्चों के ऊपर किसी भी तरह का नहीं होगा। दोस्तों, अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगती है तो लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। साथ में बेल आइकन है, उसको भी बजा दीजिए ताकि आने वाली हर एक वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाए। ये वाली जो मेडिसिन है, मेरे पास कफ नील की दवाई पड़ी है। इस दवाई का क्या होता है कि ये जो है क्या करती है हमारे जैसे कि आजकल कोरोना की जो बीमारी चल रही है, ये पूरे वर्ल्ड में चल रही है, पर हमारे आयुर्वेद अनुसंधान में बताया जाता है कि आप लोगों को इस तरह के काढ़े और आयुर्वेदिक घर पे पाई जाने वाली चीज़ें, जो हमारे पुराने टाइम से चलती आ रही हैं चीज़ें, जिनको हम पुराने टाइम से यूज़ करते हैं अपनी खांसी जुकाम को रोकने के लिए, उस तरह से जो है ये दवाई बनाई गई है। ये जो है आयुष प्रीमियम है। इसमें कोई भी जो है किसी भी तरह का कोई भी ऐसे हार्मफुल केमिकल नहीं है जो आपकी बॉडी को किसी भी तरह का कोई नुकसान पहुंचाए। इस दवाई बिल्कुल बहुत ही सस्ती ये वाली जो है सिरप आपको पड़ता है। इस सिरप को बच्चों से लेके बड़ों तक सबको ही आप दे सकते हो। कोरोना के अंदर जैसे कि ये सबसे ज़्यादा जो है कोरोना का खतरा होता है हमारे रेस्पिरेटरी ट्रैक के ऊपर और हमारे लंग्स के ऊपर। तो जब हमारे लंग्स के अंदर जो है कोरोना जैसा वायरस जाता है तो वो क्या करता है, हमारे लंग्स को पूरी तरह से डैमेज करता है और हमारी बॉडी को हमें जो है सांस लेने में बहुत ज़्यादा डिफ़िकल्टी होती है। फिर हमें जो है बहुत ज़्यादा दिक्कत हो जाती है और हमें जो है हॉस्पिटलों के चक्कर लगाने पड़ते हैं, इवन डेथ तक होने के चांसेस बढ़ जाते हैं। तो हमने जो है, अगर आप चाहते हो कि आपकी इम्यूनिटी भी बूस्ट रहे और आपके शरीर के अंदर किसी भी तरह का कोई बैक्टीरिया वायरस ना आए और जो है आपके शरीर के अंदर, आपके बच्चों के अंदर कोई भी वायरस कोरोना जैसा, क्योंकि हर एक को ही डर लगता है। कहीं भी आप चले जाओ, कहीं भी आप घूमने जा रहे हो या किसी के घर आप जा रहे हो या किसी के कांटेक्ट में आप आ रहे हो, किसी से मिल रहे हो, तो हमें क्या डर रहता है कि कहीं उसको सामने वाले को कोरोना तो नहीं है जो हमारी बॉडी के अंदर आ जाए। तो अगर आपको इस तरह का कोई भी खतरा महसूस होता है दोस्तों, तो आप ये वाली सिरप के जो है एक एक चम्मच बच्चों को दे सकते हो और खुद 2 चम्मच बड़े ले सकते हैं। अगर छोटे बच्चों को, बिल्कुल छोटे बच्चों को आप दे रहे हो तो उसको जो है 10 ड्रॉप आप दे सकते हो, पानी के साथ देना है आपको। जो है पानी, गुनगुने पानी के साथ इसको मिक्स करके जो है बच्चे को पिला सकते हो। अगर आप 5-6 साल के बच्चे को दे रही हो तो उसको आपने 2 चम्मच पानी और 1 चम्मच जो है आपने उसको इस सिरप का देना है। उससे जो है आपके बच्चे की इम्यूनिटी पावर बढ़ेगी और साथ में किसी भी, अगर उसको नॉर्मल खांसी जुकाम हो रहा है, गले में खराश हो रही है किसी को, तो उनको भी आप दे सकते हो। जैसे कि आपको पता है बच्चों और बूढ़ों के अंदर ये जो कोरोना का वायरस है जल्दी से स्प्रेड हो सकता है। तो हमने क्या करना है, बूढ़ों को भी अगर आप दे रहे हो, बुजुर्ग लोगों को आप दे रहे हो, तो उनको भी आपने जो है 2 चम्मच सुबह, 2 चम्मच शाम, 2 चम्मच दोपहर को भी आप दे सकते हो। अगर आपको लगता है कि उनको बहुत ज़्यादा खांसी है और जो है जिन लोगों को अस्थमा की प्रॉब्लम रहती है, जो बहुत ज़्यादा जो है अस्थमा से परेशान हैं, उन लोगों को भी आप ये दे सकते हो। उनको भी कोई भी साइड इफ़ेक्ट नहीं होगा और उनको जो है, क्योंकि अस्थमा की प्रॉब्लम जब होती है, जब हमारी जो है रेस्पिरेटरी ट्रैक के अंदर इन्फेक्शन क्रिएट होता है, वो अच्छी तरह से काम नहीं कर पाता है और हमारे लंग्स जो हैं वो अच्छी तरह से ऑक्सीजन का इन्हेलेशन नहीं कर पाते हैं, ऑक्सीजन छोड़ नहीं पाते हैं, ले नहीं पाते हैं, तो उस वजह से क्या होता है, फिर हमारे को अस्थमा के चांसेस हो सकते हैं। इसी तरह कोरोना का भी सेम यही सिम्टम होते हैं कि कोरोना भी जो होता है ये हमारे रेस्पिरेटरी ट्रैक को इन्फेक्टेड करता है। तो अगर आपको जो है कोरोना से भी बचना है और आप
किसी अस्थमाटिक पेशेंट को अगर ये रिकमेंड करते हो तो उसको कोई भी साइड इफ़ेक्ट नहीं होगा। इस बात का जो है आप उनको कह सकते हो कि किसी तरह की आपको कोई भी इस दवाई को पीने के बाद किसी तरह की घबराने की कोई ज़रूरत नहीं है। साथ में ये छोटे बच्चों के लिए भी है, बड़ों को भी दे सकते हैं, छोटों को भी दे सकते हैं, किसी भी एज ग्रुप के बंदे को आप ये दे सकते हो। इसमें कोई भी एज ग्रुप का डिसाइड नहीं है कि आपने इसी को देना है। ये दवाई जो है मैंने बहुत से लोगों को दी है, हम बहुत से लोगों को देते हैं, उनको कोई भी इवन मैंने अस्थमा वाले पेशेंटों को भी बहुत दी है, उनको बहुत ज़्यादा आराम मिला है। और अस्थमा की प्रॉब्लम से उनको, जैसे कि सर्दी का मौसम जब आता है तो उनको ज़्यादा प्रॉब्लम होनी स्टार्ट हो जाती है, तो ऐसे लोगों को भी आप ये दवाई दे सकते हो। उनको कोई भी जो है किसी भी तरह की घबराने की ज़रूरत नहीं है। साथ में आप उनको ये भी समझा सकते हो कि आप अपने बच्चों को भी ये दवाई दे सकते हो। इसमें जैसे बच्चों को खांसी जुकाम लग जाता है तो हमारे पास कोई मेडिसिन ना हो, और जैसे अस्थमा वाला पेशेंट कोई घर में है, वो ये वाली मेडिसिन यूज़ कर रहा है, तो उसको जो है वो ये सिरप जो है बच्चों को भी दे सकते हैं। दोस्तों, अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।